दोस्तों, दुबई के क्राउन प्रिंस शेख हमदान बिन ने कुछ ऐसा किया था जिसे देखकर लोग आश्चर्यचकित हो गए थे। दरअसल उनकी मर्सिडीज पर एक चिड़िया ने घोंसला बना लिया था। आपको सुनकर हैरानी होगी दोस्तों कि प्रिंस ने जब यह देखा तो उन्होंने यह गाड़ी इस्तेमाल करना ही छोड़ दिया। यही नहीं, उन्होंने गाड़ी को घेरते हुए लाल टेप भी लगा दिया ताकि दूसरे भी घोंसले का ध्यान रखे और इसे कोई नुकसान न पहुँचे। चिड़िया के लिए प्रिंस का प्यार यहीं तक नहीं रुका। उन्होंने इस चिड़िया के घोंसले बनाने से लेकर अंडे देने और उससे बच्चे निकलने तक का वीडियो शूट भी किया है। ऐसे इनफैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद।